दोस्तों ये डॉगी असल में अनाथ है। यह डॉगी सुबह सुबह मंकी के घर आ जाता है इस मंकी के साथ खेलने के लिए। ये दोनों दोस्त खेलने के लिए जाते हैं। मंकी अपना गाड़ी निकालता है और ये दोनों बैठकर चले जाते हैं घूमने के लिए। दोस्तों ये खूब मजे के साथ खेलते हैं। मंकी डॉगी को नहलाता भी है। दोस्तों इन दोस्ती के लिए एक लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।